समीक्षा ली है उसमें पॉजिटिविटी काफी कम हुई है पिछले एक सप्ताह के अंदर। रिकवरी बढ़ी है। फर्स्ट वेव की तुलना में सेकेंड वेव काफी तीव्र संक्रामक रही। वाराणसी में सीएम योगी ने कहा हर स्तर पर संसाधन बढ़ाने पर जोर है, कोशिशों के सकारात्मक नतीजे आज तक आ रहे हैं। सरकार और समाज को मिलकर काम करना होगा, तभी कोरोना की लड़ाई पर काबू पा सकेंगे। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी मोदी को लिखी चिट्ठी। कोरोना से जुड़ी दवाइयां, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, सिलेंडर समेत मेडिकल उपकरणों पर जीएसटी और कस्टम ड्यूटी हटाने की मांग की है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ममता बनर्जी की चिट्ठी का जवाब दिया है। कहा कई उपकरणों पर पहले से जीएसटी नहीं है। रेमडेसिविर इंजेक्शन पर भी छूट दी गई है। पश्चिम बंगाल सरकार को हर संभव मदद देने का भरोसा दिलाया। आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें कि बिहार के ठेले पर बीमार सिस्टम दिखाई दिया है। ठेले में लेटा कोरोना मरीज को अस्पताल पहुंचाने को मजबूर हो रहे हैं पीड़ित के परिजन। घंटों इंतजार के बाद भी नहीं आई एम्बुलेंस। शिकायत के बाद भी नहीं चेता प्रशासन। प्रदेश के सिंगरौली से भी आई दिल को दहला देने वाली तस्वीर। बेटी के शव को काट कर लेकर 35 किलोमीटर तक पैदल चला पिता। पीड़ित ने पुलिस पर सहयोग नहीं करने का आरोप लगाया है। कटिहार में इंसानियत को शर्मसार करने वाला वीडियो वायरल हुआ है। कोरोना मरीजों के शव को एम्बुलेंस से निकालकर नदी में फेंकते दिखाई दे रहे हैं कर्मचारी। वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन ने दिए जांच के आदेश। राजधानी पटना में स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। स्वास्थ्य सेवा केंद्र में कबाड़ में रखे गए 36 ऑक्सीजन सिलेंडर। मीडिया की मौजूदगी देखते हरकत में आया अस्पताल प्रशासन सिलेंडर हटाने का काम शुरू कर दिया। बेतिया में कोरोना की रफ्तार। एम्बुलेंस नहीं मिलने की वजह से ठेले पर मरीज को अस्पताल तक पहुंचाने को मजबूर हो रहे हैं परिजन। अस्पताल प्रशासन, डॉक्टर्स और एम्बुलेंस की कमी का हवाला दे रहे हैं। बिहार के गया में विधायक और सांसद के लापता होने के लगे पोस्टर में लिखा ढूंढने वाले को दिया जाएगा इनाम। महामारी के दौरान मदद के लिए ढूंढ रही है जनता।